नमस्कार, मैं हूं अंजलि। आज बात केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के पिटारे से निकले बजट 2023-24 की। इससे कहीं खुशी का माहौल दिखा तो कहीं मायूसी छा गई। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आज अपना पांचवा बजट संसद में पेश किया, जिसमें डिजिटल विकास पर जोर रहा। पांचवी बार अपना बजट पेश कर रही वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने संसद में अवगत कराया कि 2022 में 1.24 लाख करोड़ रुपए के UPI ट्रांजैक्शन हुए। India's rising global profile is because of the several accomplishments: unique world-class digital public infrastructure, example Aadhaar, Cowin and UPI; COVID vaccination drive in unparalleled scale and speed; proactive role in frontier areas such as achieving the climate-related goals, Mission Life and National Hydrogen Mission. उन्होंने बताया कि इस बजट में तकनीकी आधारित योजनाओं को प्राथमिकता दी गई है। उन्होंने दावा किया कि यह बजट 100 साल की रूपरेखा को तैयार करेगा। The government's efforts since 2014 have ensured for all citizens a better quality of life and life of dignity. The per capita income has more than doubled to 1.97 lakh rupees. In these 9 years, the Indian economy has increased in size from being 10th to 5th largest in the world. We have significantly improved our position as well as a well-governed and innovative country with a conducive environment for business as reflected in several global indices. उन्होंने बताया कि इस बजट से पर्यटन में संभावना पर जोर रहेगा। The entire expenditure of about 2 lakh crore will be borne by the central government. In these times of global challenges, the G20 presidency gives us a unique opportunity to strengthen India's role in the world economic order. With the theme of Vasudhaiva Kutumbakam, we are steering an ambitious people-centric agenda to address global challenges and to facilitate sustainable economic development. कृषि क्षेत्र डिजिटल विकास पर भी जोर दिया जाएगा। वहीं 11 करोड़ किसानों को 2.25 लाख करोड़ रुपए की मदद भी दी जाएगी। किसानों को खेती के लिए विशेष फंड भी दिया जाएगा। By young entrepreneurs in rural areas, the fund will aim at bringing innovative and affordable solutions for challenges faced by farmers. It will also bring in modern technologies to transform agricultural practices, increase productivity and profitability. To enhance the productivity of extra long staple cotton, we will adopt a cluster-based and value chain approach through public-private partnerships. This will mean collaboration between farmers, state and industry for input supplies, extension services and market linkages. अब आगे चलो, पर अब तो उम्मीद है नहीं, आगे तो उम्मीद दोगुनी कह रही है, एक गुनी ना बढ़ी, आधी गुनी ना है, 50 रुपया 100 रुपया क्यों ना बढ़ाए, अब के 100 बढ़ाए थे, आज तक तो ऐसा भय ही ना किसान के संग। मुझे उम्मीद है हमारे देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण किसान व मजदूरों के हित में बजट पेश करेंगी। धन्यवाद। इस बजट में किसानों के लिए और कई योजनाओं की भी घोषणा की गई है। Your report, C News. इस बजट में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने शिक्षा जगत, कौशल विकास योजना, एकलव्य मॉडल स्कूलों के लिए भी बजट को बढ़ाकर लगभग 3 गुना कर दिया, जिससे इस योजना का लाभ ज्यादा से ज्यादा लोगों को मिल सके।
1 फरवरी 2023 को आगामी वित्त वर्ष 2023 से 24 के लिए केंद्रीय बजट पेश करते हुए केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने शिक्षा जगत, रोजगार, कौशल विकास और उद्यमिता प्रोत्साहन के लिए कई बड़ी एवं अहम घोषणाएं की। एकलव्य मॉडल स्कूलों के लिए बजट 2022 से 23 के 2000 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 2023 से 24 के लिए 5,943 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। वहीं जिला स्तर पर शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए डिस्ट्रिक्ट इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग को बढ़ावा दिया जाएगा। केंद्रीय वित्त मंत्री ने बजट घोषणा में कहा कि अगले 3 वर्षों में सरकार आदिवासी छात्रों को समर्थन देने वाले 740 एकलव्य मॉडल स्कूलों के लिए 38,800 शिक्षकों और सहायक कर्मचारियों को नियुक्त करेगी। 157 न्यू नर्सिंग कॉलेजेस विल बी एस्टैब्लिश्ड in co-location with the existing 157 medical colleges established since 2014. A mission to eliminate sickle cell anemia by 2047 will be launched. It will entail awareness creation, universal screening of 7 crore people in the age group of 0 to 40 years in affected tribal areas and counseling through collaborative efforts of central ministries and state governments. Facilities in select ICMR labs, Indian Council for Medical Research labs, will be made available for research by public and private medical college faculty and private sector R&D teams for encouraging collaborative research and innovation. वित्त मंत्री ने कहा कि 2014 से स्थापित मौजूदा 157 मेडिकल कॉलेजों के साथ कोलोकेशन में 157 नए नर्सिंग कॉलेज स्थापित किए जाएंगे। वहीं राज्य सरकारों के साथ मिलकर ग्राम पंचायत और वार्ड स्तर तक पुस्तकालय खोलने की दिशा में काम किया जाएगा। ब्यूरो रिपोर्ट, सी न्यूज। इतना ही नहीं, अगर आप नया मोबाइल फोन लेने की सोच रहे हैं तो अब आपको मोबाइल सस्ते मिलेंगे, क्योंकि मोबाइल कंपनी पर लगने वाले आयात शुल्क में रियायत देने की वित्त मंत्री ने घोषणा की है। बजट भाषण में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा कि मोबाइल फोन को देश में सस्ता किया जाएगा, इनके कंपोनेंट पर लगने वाले आयात शुल्क में रियायत दी जाएगी। वहीं अगर आप टीवी लेने की सोच रहे हैं तो खुशखबरी है, क्योंकि स्मार्ट टीवी को सस्ता करने का ऐलान कर दिया गया है। इलेक्ट्रिक व्हीकल में इस्तेमाल होने वाली लिथियम आयन बैटरी पर आयात शुल्क घटेगा, यानी अब इलेक्ट्रिक गाड़ियां भी देश में सस्ती होगी। इसके अलावा वित्त मंत्री ने देश में साइकिल की कीमतें कम होने का भी ऐलान किया, यानी साइकिल सस्ती होगी। सरकार ने कहा कि अप्रत्यक्ष कर प्रस्तावों का उद्देश्य निर्यात को बढ़ावा देना, घरेलू विनिर्माण को बढ़ावा देना, घरेलू मूल्यवर्धन को बढ़ाना, हरित ऊर्जा और प्रगतिशीलता को प्रोत्साहित करना है। कपड़ा और कृषि के अलावा अन्य सामानों पर मूल सीमा शुल्क दरों को 21 से घटाकर 13 करने का प्रस्ताव है। ब्यूरो रिपोर्ट, सी न्यूज। इस बजट में बहुत चीजों के दाम घटे और वहीं बहुत से सामानों के दाम बढ़ा दिए गए। सिगरेट और शराब खरीदना और महंगा हो जाएगा, वहीं टीवी, मोबाइल और कपड़ा खरीदना अब आसान हो जाएगा। आइए जानते हैं 2023-24 के बजट में क्या सस्ता हुआ और क्या महंगा। सिगरेट, शराब, छाता, विदेशी किचन चिमनी, प्लैटिनम, सोना चांदी, ये सामान महंगा हुआ। तो वहीं एलईडी टीवी, कपड़ा, मोबाइल, लिथियम सेल्स, मोबाइल कैमरा लेंस, इलेक्ट्रिक गाड़ियां, साइकिल, हीरे के आभूषण, बायोगैस के साथ बनी चीजें, खिलौने। संसद में निर्मला सीतारमण ने महिलाओं को भी इस बजट में सौगात देते हुए महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट की घोषणा की।
वन टाइम सेविंग स्कीम में 7.5% की ब्याज महिलाओं को मिलेगी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट 2023 में महिलाओं के लिए बड़ी घोषणा की है। बजट में महिला बचत सम्मान पत्र लगाया गया है। यह महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट 2 साल के लिए साल 2025 तक होगा। यह एक वन टाइम न्यू सेविंग स्कीम है। इस घोषणा को काफी सराहा जा रहा है। इस पर 7.5% ब्याज मिलेगी। जैसे अभी किसान विकास पत्र है, उसी तरह ही महिला बचत सम्मान पत्र होने की बात कही जा रही है। इसके जरिए महिलाएं एक अच्छी बचत कर सकती है। सरकार ने कहा कि अप्रत्यक्ष कर प्रस्तावों का उद्देश्य निर्यात को बढ़ावा देना है। महिला सम्मान सेविंग्स पत्र और सेविंग सर्टिफिकेट, महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट विल बी मेड अवेलेबल फॉर अ 2 ईयर पीरियड अप टू मार्च 2025। दिस विल ऑफर डिपॉजिट फैसिलिटी अप टू 2 लाख इन द नेम ऑफ अ वुमन और गर्ल्स फॉर अ टेनर ऑफ 2 ईयर्स at fixed interest rate of 7.5% with partial withdrawal option. Senior citizens, the maximum deposit limit for senior citizens saving scheme will be enhanced from 15 lakh to 30 lakhs of rupees. देश भर की महिलाओं के लिए कई तरह की सुविधाएं केंद्र और राज्य सरकार की तरफ से चलाई जा रही हैं। वित्त मंत्री ने कहा है कि ग्रामीण महिलाओं को 81 लाख स्वयं सहायता समूह से जोड़ा गया है। इसके साथ ही हम इसे अलग लेवल पर लेकर जाएंगे। आने वाले समय में महिलाओं को बड़े लेवल पर कई योजनाओं से जोड़ा जाएगा। इसके साथ ही उन्हें कच्चे माल की आपूर्ति की जाएगी और बेहतर डिजाइन के लिए प्रशिक्षित भी किया जाएगा। ब्यूरो रिपोर्ट, सी न्यूज। आम बजट में सबकी निगाहें सबसे ज्यादा आयकर पर टिकी होती है। इसका ख्याल रखते हुए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने इस बार आयकर दाताओं को भी खुश कर दिया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण का 2023-24 का बजट भाषण संसद में हुआ। अपने बजट भाषण में वित्त मंत्री ने इंडिविजुअल टैक्स पेयर के लिए आयकर का दायरा बढ़ाने का ऐलान किया है। आयकर का दायरा 5 लाख से बढ़ाकर 7 लाख रुपए कर दिया गया है। नई टैक्स रिजिम वाले के लिए 7 लाख रुपए तक की आमदनी को अब कोई आयकर नहीं देना होगा। सुपर रिच टैक्स को घटाकर 37% कर दिया गया है। रिटायर्ड कर्मियों के लिए लीव इनकैशमेंट को बढ़ाकर 3 लाख से 25 लाख रुपए कर दिया गया है। नई टैक्स रिजीम को डिफॉल्ट कर दिया गया है। मालूम हो कि नई टैक्स व्यवस्था को केंद्र सरकार ने 1 अप्रैल 2020 से लागू किया था। नई टैक्स व्यवस्था यानी नई टैक्स रिजीम में नए टैक्स स्लैब बनाए गए थे, लेकिन इनकम टैक्स में मिलने वाले सारे डिडक्शन और छूट खत्म कर दिए गए थे। सरकार ने बजट 2023-24 में सरचार्ज की अधिकतम लिमिट 37% से घटाकर 25% कर दी गई है। I have 5 major announcements to make in this regard. These primarily benefit our hard-working middle class. The first one concerns rebate. Currently, those with income up to 5 lakh do not pay any income tax in both old and new regimes. I propose to increase the rebate limit to 7 lakhs I propose to increase the rebate limit to 7 lakh in the new tax regime. Thus, persons in the new tax regime with income up to 7 lakhs will not have to pay any tax at all. The second proposal relates to middle class individuals. I had introduced in the year 2020 the new personal income tax regime with 6 income slabs starting from 2.5 lakh. I propose to change the tax structure in this regime by reducing the number of slabs to 5 and increasing the tax exemption limit to 3 lakhs.
द न्यू टैक्स रेट्स आर। नई व्यवस्था के तहत 6 लाख रुपए से अधिक और 9 लाख रुपए तक की आय पर 10% कर लगाया जाएगा। वहीं 12 लाख से अधिक और 15 लाख रुपए तक की आय पर 20% कर लगाया जाएगा। 15 लाख रुपए से अधिक की आय पर 30% कर लगेगा। ये टैक्स नई टैक्स रिजिम के तहत तय होगा। 0 से 3 लाख तक की आमदनी वालों को 0%, 3 से 6 लाख तक की आमदनी वालों को 5%, 6 से 9 लाख रुपए की सालाना आमदनी वालों को 10%, 9 से 12 लाख तक की आमदनी वालों को 15%, वहीं 12 से 15 लाख रुपए की सालाना आमदनी वालों को 20%, जबकि 15 लाख से अधिक आमदनी वालों को वित्त मंत्री की घोषणा के अनुसार 30% टैक्स का भुगतान करना पड़ेगा। ब्यूरो रिपोर्ट, सी न्यूज। निर्मला सीतारमण का यह 5वां और इस सरकार के कार्यकाल का अंतिम बजट था। 2024 में होने वाले चुनावों के बाद अब अगला बजट कौन पेश करेगा, यह चुनाव के बाद ही पता चलेगा। बहरहाल विशेष में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।